नमस्कार, मैं महक बिश्नोई स्वागत करती हूँ आपका न्यूज 20 में। चलिए नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबरों पर। थाना क्षेत्र खरी के अंतर्गत ग्राम गोरैया भिलम नकहा के अंतर्गत फिर वही कहानी आई सामने जो आज तक चली आ रही है। कुछ अधिकारियों की मिली भगत से चुनाव उसी पार्टी को जिताया जाता है जिस पर ब्लॉक अधिकारी मेहरबान होते हैं। अभी तक देखने में मिला है कि अधिकारी योगी और मोदी सरकार की धज्जे उड़ाने के चक्कर में गरीब परेशान जनता दर दर भटक रही है। आज सदर डीएम के ऑफिस में पहुंचकर अपना प्रस्ताव रखा, न्याय की मांग की गई और डीएन श्रीवास्तव जिला पूर्ति अधिकारी से भी अपना प्रस्ताव रखा। ऐसा ही अन्याय होता रहा तो हम गरीब जनता का क्या होगा। डीएम साहब और जिला पूर्ति अधिकारी ने आश्वासन दिया, भ्रष्ट अधिकारियों को छोड़ेंगे नहीं। जिन जिन लोगों के कारण हमारी गरीब जनता परेशान है, दर दर भटक रही है, उसी बीच सदर विधायक योगेश वर्मा ने भी इसी प्रस्ताव को रद्द करने की बात कही और कहा जो अधिकारी पैसे के दम पर कमाई करते हैं उनको हर हालत में छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि हमें जनता से प्यार है, जनता ने मुझे बनाया है, मैं जनता के साथ ऐसा अन्याय नहीं होने दूंगा। जिन अधिकारियों ने इलेक्शन कराया उनकी जांच कराकर उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। सर जी, यहाँ पे गौरिया भीलम का मैटर चला रहा है ये प्रस्ताव के लिए। इसके पहले 2 चक्कर और भड़बड़ हो चुका है। ये आज की डेट में फिर यहाँ पे इतनी महिलाएं और आदमी सारे आए चुके हैं। यहाँ पे आप क्या, आपके संज्ञान में आया, आप क्या इस पे कार्रवाई करने के लिए? ग्राम सभा की बैठक होती है तो ग्राम सभा की बैठक ही दुकान देती है जी। वो अधिकार हम लोगों को नहीं है, ग्राम सभा को ही है। ग्राम सभा की बैठक अगर हुई है और उनको लगता है कि नहीं साहब वो ठीक नहीं हुआ है तो वो वीडियो साहब फिर देख लेंगे। तो सर इसमें ये चीज़ देखी गई, यहाँ पे कुछ हैंड राइटिंग ऐसी हुई है, पहले प्रस्ताव दूसरा किया गया है, फिर उसके बाद में कुछ ऐसी स्क्रिप्टें ये दी गई हैं इसमें जो यहाँ पे पहले तो लाइन छोड़ कर की गई है, उसके बाद में शायद करने वाला कुछ जल्दबाजी में हो गया तो लाइन बगैर छोड़ के कर दिया। एडीओ पंचायत वहाँ गए होंगे, खंड विकास अधिकारी को लिख देंगे तो वो जाँच कर देंगे। सर वीडियो रिकॉर्डिंग भी की होगी, उन्होंने किया होगा, पूरा प्रोसेस होता है।